आप देख रहे हैं अहमद कमाल आज हम सीखेंगे तो हम किस तरीके से ते बनता तो है सबसे तो पहले हम 10 किलो गोश्त लेंगे उसको हम उसको उबाल लेंगे और उसकी यखनी तैयार कर लेंगे उसकी में उन् डालेंगे प्यार का हैं और नमक इसको हम अच्छे तरीके से उबाल लेंगे गोश्त कल जाए तो फिर हम गोश्त को निकाल के फेजर रहा कर लेंगे और जख्मी को हम कर करेंगे ये पाँच किलो मूंग की दाल है और पाँच किलो मसूर की दाल इसको हम धो के थोड़ी देर भिगो के रख देंगे ये गंदम है और इसको भी हम धो के भिगो के रख देंगे ये पाँच किलो चने की दाल है इसको भी हम धो के भिगो के रख देंगे ये जो का दलिया है इसको हम साफ करके रखेंगे और भिगोएंगे नहीं। इसको हम धो के डायरेक्ट बैग में डाल देंगे। ये देखें व्यूबर्स दालें उबल रही हैं इसमें पाँच किलो चने की दाल पाँच किलो मसूर की दाल और पाँच किलो मूंग की दाल ये दो दीगों का हिसाब है और बीच में पंद्रह किलो गोश्त हमने पहले ही राजा से गला के रेजा रेजा कर लिया है। और उसकी यखनी भी निकाली है जो बराबर दो दिगों के अंदर डलेगी खनी से घोष निकाल लिया गया है और बाकी अब ये यखनी है ये बराबर दो दिन नमक प्याज और लहसुन ये अभी गंदम भिगो के रखी हुई है ये अभी ऐड नहीं की है क्योंकि ये भिगोने से ही आधी गल जाती है जब डालेंगे तो ये उसके अंदर मिक्स हो जाएगी और फिर एंड पे सिर्फ इनको घोटेंगे इसमें गंदुम और जो अलावा से बना रहे हैं दूसरी जगह

डाल दोनों दिन फिर दोनों हा को घोट लेंगे। ये देखें व्यूवर्स घोटने के बाद कितना मज़ेदार ज़बरदस्त शरीम तैयार हुआ बहुत ज़बरदस्त